अस्सलाम असला आदाब मै रहीम शेख और आप देख रहे हैं एन ट्वेंटी फोर जिंतूर न्यूज आज हम जिंतूर शहर का मुआवजा कर रहे हैं यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर काफी पूरा मुस्लिम एरिया है पूरा लेकिन यहाँ पर नगर परिषद का अभी भी इलेक्शन आ चुके हैं लेकिन अभी भी इनका कुछ ख्याल नहीं है यहाँ पर साफ सफाई के हद हाँ तक नाली के हद हाँ तक जमजम का भी हाल हम आपको हाँ, हाँ हम बताएंगे और यहाँ पर भी देख सकते हैं कि ये नेमगिरी रोड है और ये यहाँ पर तीन की मस्जिद है यहाँ पर और हमारे पीछे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर किस तरह से यहाँ जानवर है यहाँ पर इस ऐसी गंदगी फैलाते हैं यहाँ पर लेकिन नगर परिषद का कोई भी आदमी यहाँ कर इसको सफाई नहीं करता और आप नगर परिषद के इलेक्शन चालू है और नगर परिषद के इलेक्शन के वक्त सिर्फ वोट मांगने के लिए अभी हर कोई पक्ष का इंसान यहाँ पर आकर हमें वोट दे की मांग कर रहा है यहाँ पर काफी जनता यहाँ पर तादाद में मौजूद है हम उनसे कहेंगे कि आप उनसे बावीस चाहेंगे? 22 दोन हजार 2025 रोजी अपन बहु सकता या ठिकाणी नगर परिषद कशे है या ठिकाने डेंगू हो दवाखान्यात जात आहेत मच्छर हिच्यावर बसलेले आपण बघू शकता डेंगू जिंतूर तालुक्यातील जंजाम कॉलनी या ठिकाणी आपण बघू शकता की एवढं घाणीचे साम्राज्य झालेलं आहे आणि या ठिकाणी स्वतः नागरिक नाली काढत आहेत पण प्रशासनने नगरपरिषदेने अजून याकडे कानडोळा केला आहे आतापर्यंत बी बऱ्याच वर्षापासून आणि आता या ठिकाणी इलेक्शन आले आहे सध्या नगरपरिषदेचे आणि वार्ड मेंबरसुद्धा या ठिकाणी आता चक्र मारत आहेत नगराध्यक्ष जे उभ नगराध्यक्षपदासाठी जे उभं टाकलेले आहेत ते सुद्धा चक्रा मारत आहेत पण आतापर्यंत इतके वर्ष झाले पण इतक्या वर्षामध्ये अजूनही कुणी याकडे डुकू दुकु, डोगूनसुद्धा दुकु, पाहिले नाही आणि आता वोट मागण्यासाठी सध्या प्रत्येक दारावर जात आहेत भविष्यात या ठिकाणी कशी नागरिकांची काय अवस्था आहे सध्या इलेक्शन आले की हे जागा होतात आणि आपल्या आपल्या नातेवाईक असू किंवा कुणी ओळखीचे असू त्यांच्यासाठी स्पेशल नळ काळू काढून देण्यात येत आहेत आणि हे रात्रीच्या वेळेस हे काम झालेले आहे सध्या या ठिकाणी हे खंदर जे माती दिसायली या ठिकाणी विना परवान्याचे हे नळ घेतलेले आहेत हे जे, जे मुरूम टाकण्यात आलेले आहे आचारसंहितेमध्ये हे या ठिकाणी मुरूम टाकण्यात आलेलं आहे आधी या आधी या ठिकाणी खूप खड्डे होते आणि पाणीसुद्धा होतं खूप घाणीचे सम्राज्य होते जमजम कॉलनीमध्ये आणि आपल्याला स्वतःची सीट निघावं यासाठी यांनी मुरुम टाकले या ठिकाणी इकडं आपण बघू शकता चौकळ आता काही काही ठिकाणी वालेकुम आदाब मैं हूं रहीम शेख और आप देख रहे हैं जिंतूर शहर का नजारा जिंतू शहर में यहाँ पर जमजम कॉलोनी अभी नगर परिषद के इलेक्शन चालू है और ये नगर परिषद के इलेक्शन में यहाँ पर कई घरों में पानी यहाँ घुस चुका था इनके अनाज बहकर चले गए थे उस वक्त यहाँ पर एक भी कोई समाज कार्य या फिर समाज करने वाला ऐसा एक भी कोई नेता या ना कोई माजी कोई यहाँ पर देखने को भी यहाँ तैयार नहीं था मगर आप नगर परिषद के इलेक्शन आने के बाद यहाँ पर हर कोई मुझे मुझे कर रहा है आप तो समझ ही रहे होंगे यहाँ पर इतने लोगों की समस्याएं थी और यहाँ पर देख सकते इनके घरों में जब पानी घुसा था तब भी यहाँ पर कोई भी एक भी नेता यहाँ पर आकर किसी ने भी पानी निकालने की भी कोशिश नहीं की यहाँ पर कई लोगों ने मोहल्ले वालों ने नाली बनाई है खुद के खर्चे से जिसे भी लाकर यहाँ पर नाली निकाल कर पानी का घरों में नहीं घुसना इसलिए नाली निकाल दिए हमारे साथ में यहाँ मोहल्ले के एक नौजवान है उनसे हम बात करेंगे बता सकते हैं आप यहाँ पर हाँ ये नाली जो है तो हमने खुद है तो वैसे जमा करके कर करिए हमने पहले बहुत तो ऑपरेशन थे, थे हम जो मुरूम के वास्त से इसके वास्ते तो जो हमारा मोहल्ले के अंदर पानी घुस रहा था हमारा इसके कुछ न कुछ इलाज करो करके कोई लोग आने आए लेकिन हमारे बाद में पूरे महिला के गली के लोगों से पैसे जमा करना पड़े पैसे जमा करके हमने यहाँ से जो ना है तो नाले में ले मिल जाके छोड़े तो हमारा काम इलेक्शन के पहले कुछ भी नहीं हुआ था जो भी हो रहा था मुंह देख के जब भी मुरुम भी अगर राजी फाड़े तो मुंह देख के मुरुम गिर रहा था जहाँ जरूरत है वहां मुरुम गिरा नहीं जहां जरूरत नहीं है वहां मुरुम डाल के लिए लाए अब ये गलिया वाले पूरे परेशान थे यहाँ से स्कूल के बच्चे जाते थे ये मुरूम जो डालने का बोले तो इंजीनियर साहब भी आए थे यहाँ यहाँ आके खड़े थे इंजीनियर साहब इंजीनियर साहब ने बोले थे ये गली पूरी ओके करके देंगे इधर की ये मस्जिद की गली ये पूरी अभी इसमें एक भी ट्रिप नहीं गिरी गिरा इधर स्कूल की रोड है इधर भी एक भी ट्रिप नहीं गिरी ली खाली आके हमारे आश्वासन दे के चले गए थे की भाई मुरुम डालेंगे बोल के लेकिन कोई नहीं आया आखिरी को को क्या करना पड़ा पूरे घर वालों से दो दो सौ रूपये जमा करना पड़ा जिसे मंगा के हमने नाले को पानी यहाँ पर हमारे साथ में काफी इस मोहल्ले के साबुन बेस मोहल्ले के यहाँ पर काफी रहवासी है, है यहाँ पर और हम इनसे जानना चाहेंगे कि इनकी क्या प्रतिक्रिया है इस इलेक्शन के बारे में कि आप किस तरह का कि उम्मीदवार चुनना चाहेंगे हमको उम्मीदवार अच्छा होना करे काम करने कचरा है साफ करने वाला जाए हमारे ये आप क्या कहना चाहेंगे हम भी बोलेंगे भाई कचरा गाड़ी हमारे गली में आना और आना उन्हें हमारे घर के से जरा रुकता हो पांच मिनट रुकता निकल जाता घर में से लेडीज का गली में के रोड जो खोदे गए थे अभी तक कितने आ, साल हुए पंद्रह साल से बीस पच्चीस साल रोड नहीं बना हमारा गली में का नालियाँ साफ होते ना कुछ होते नाली का पानी नहीं निकलता और उम्मीदवार आता बोलता है अब तुम्हारा हम मतदान करो हम चुन के आवाज बना के देंगे बाद में पांच साल तक वो मिलता नहीं वो गैप होता तीसरा लाख खड़े कर डालते वो भी दूसरे वार्ड का खड़े होता उसके घर पे जाते मिलता नहीं और काम हमारे लटकते रहते ऐसे हर बारी में उम्मीदवार बदल जाता नवा पुराना आता नहीं वो आता कोई भी दो बना के देंगे और काम नहीं होता हमारा हमारा काम होना तो आप इसके बारे में क्या चाहेंगे यहाँ जो गंदगी फैली हुई है रोड भी नहीं नाली भी नहीं यहाँ पर रोड भी काफी सालों से उखड़ा हुआ दिख रहा है अब यहाँ पर ऐसी गंदगी है इसके बारे में नगर परिषद के जो चुनाव के लिए जो खड़े हैं मेंबर्स वार्ड मेंबर नगर अध्यक्ष इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि आपको किस तरह का इंसान चाहिए सर्वप्रथम जे नगर परिषदच्या निवडणूक लागलेले ला आहे सर्व पक्षाचे उमेदवार आपल्या गाठी भेटीला सर्वच्या घराघरी पोचत आहे तरी मी जे जनतेला एक आवाहन करतो की आपल्या सेवेसाठी जे उमेदवार आपल्यासाठी एक चांगला दिसेल त्याला जे एक निवडून द्यावा आणि माझी दुसरी प्रतीक्षा अशी आहे की शहरामधील प्रत्येक वाडामधील आपल्या आपल्या म्हणजे मुस्लिम भागामधील जे आहे तर बरेच कामे पेंडिंग पडलेले आहे तुम्ही बघत आहे की शहरामधील जमजम कॉलनी आजम कॉलनी बरेच ठिकाणापासून जे पाऊस चालू झालापासून तर हिवाळ्यापर्यंत त्यांना खूप त्रास सहन करावा लागत आहे आणि दुसरी हे गोष्ट आहे की रोड रोड नाली रस्ते हा विकास नाही हा विकास म्हणजे मुस्लिम भागामधील ओपीडी पाहिजे मुस्लिम भागामधील जे आमचे बुजुर्ग लोक असतात त्यांना बसण्यासाठी एक गॉर्डन पाहिजे आजूक जे आहे मुस्लिम भागामधील एक स्वच्छ आणि चांगली एक अंगणवाडी पाहिजे जे विद्यार्थ्यांसाठी एक लहानपासून त्यांची सुरुवात होती शिक्षणाची ते अंगणवाडी आमच्या मुस्लिम भागामध्ये आतापर्यंत मला दिसली नाही आणि तिसरी एक गोष्ट आहे की सर्वच पक्षाचे उमेदवार येतात आणि आम्हाला जे आश्वासन देतात की आम्ही हे करू ते करू आम्हाला त्याच्यापासून अपेक्षा आहे जे बी निवडून येईल नगराध्यक्ष असो की नगरपालिकाचे एक मेंबर असो त्यांच्यापासून आम्हाला एकच अपेक्षा आहे की ते आमचे काम करेल म्हणून मी जे जनतेला एक आवाहन करतो की आपलं जे मतदान आहे ते सर्व मतदान आपण जे बुधवर पार पाडावा आणि दुसऱ्या शहरामधील एक आमची खूप एक मुस्लिम भागामधील जे रोडचे मसले सांगितले मा आमच्या बुजुर्गने सांगितलेले आहे की आमचा मेंबर असा असावा की जे आमचा काम करावा आणि जे शासकीय योजना असतात ते आमच्या आमच्या जवळ कसे आणण्याचा प्रयत्न करील असा हा आमचा उमेदवार असला पाहिजे